कभी हूँ वरूद सहरा, मैं जुनू का हम सफर हूँ, मेरा कोई घर नहीं है। मा मिन यौमिन इल्ला वल बहरु यस्तअज़िनु रब्बहु फी अन युग़रिक़ इब्न आदम। मेरे रब की कसम, रोजाना ये दोनों समंदर अल्लाह से पूछते हैं, या अल्लाह इजाजत हो तो चढ़ जाएं। इतना जिना हो रहा है, इतना कुफर हो रहा है, इतना जुल्म हो रहा है, इतनी नाफरमानी हो रही है, या अल्लाह इजाजत हो तो हम चढ़ जाएं, हमारी लगाम छोड़ दे तो देख